मंत्रिपरिषद के मेरे साथी श्रीमान श्रीपाद नाइक जी, श्री जयंत सिन्हा जी, स्वामी रामदेव जी, डॉक्टर नगेंद्र जी, डॉक्टर हेडगे जी, फेलो पार्टिसिपेंट्स ऑफ योगा असेंबल हियर टुडे एंड ऑल ओवर द वर्ल्ड. टुडे वी आर सेलिब्रेटिंग द फर्स्ट इंटरनेशनल डे ऑफ योगा. व्हेन आई स्पोक एट द यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ऑन 27 सितंबर 2014, urging the world community to adopt an international day of yoga, little did I know the kind of unprecedented response our proposal would receive. The community of nations responded as one. On December 11, 2014, the 193 member United Nations General Assembly approved the proposal by consensus with record 177 co-sponsoring countries. वैसे यूएन के इतिहास में अपने आप में एक बहुत बड़ी घटना है. एज आई स्टैंड हियर टुडे, द इंटरनेशनल डे ऑफ योगा इज बीइंग सेलिब्रेटेड अक्रॉस द वर्ल्ड. मिलियंस ऑफ पीपल अराउंड द वर्ल्ड आर पार्टिसिपेटिंग इन दिस इवेंट. From sunrise in the far east to sunset in the farthest corner of the western hemisphere, people will join in this great celebration of yoga today. In India, this morning, millions of people participated in a simple yoga demonstration at Rajpath, in state and district capitals, in community groups, and in their homes also. This solidarity in yoga, this coming together with our brothers and sisters in other countries, brings our hearts and minds closer. I am also happy to release here today a commemorative coin and postage stamp on the occasion. I am grateful to the international community for the support. I acknowledge with all humility that this support is not just for India. This support is for the great tradition of yoga, the tradition that helps individuals and societies to discover a sense of oneness with the self, with each other and nature. The reach and spread of yoga span continent, cuts across differences of colors, class and creed. I am told that there are communities of yoga practitioners in almost every country in the world. From the banks of the river Indus to every continent in the world, yoga has spread harmony between man and nature and a holistic approach to health and well-being. It is said that yoga transforms lives.
जो लोग योगा से परिचित हैं उनको पता है कि योगा एक प्रकार से, अगर हम में से कोई ऐसा नहीं होगा, दुनिया में कोई इंसान ऐसा नहीं होगा जो ये न चाहता हो कि वो जीवन को जी भर जीना चाहता है। हर कोई जीवन को जी भर करके जीना चाहता है। और मैं विश्वास से कहता हूं कि योगा ये जीवन को जी भर करके जीने की जड़ी बूटी है। In order to benefit fully from yoga, to understand yoga in its entirety, we must understand who is yogi. A yogi is a person who is in harmony with himself, his body, with his surroundings, with nature. Yoga is the means to achieve that harmony. From the Upanishads comes the idea of yoga to transform human consciousness through control of body and senses through constant practice. The body is the vehicle for the realization of the Supreme Being. The Bhagavad Gita, the song of the world, is a call to action and defines itself as a yoga shastra. The Gita says, yoga karmasu kaushalam. That is, yoga is excellence at work. Work with devotion and without attachment is yoga. The Gita also says, yogas tatha kuru karmani. Act with the discernment of a yogi. Yoga is therefore a vision for a harmonious future for humanity. It is an avastha, that is a state of mind, as a distinct from a vyavastha. कई लोगों को योग एक व्यवस्था के रूप में दिखता है। योग ये व्यवस्था नहीं है, योग एक अवस्था है। योग ये कोई संस्था नहीं है, योग ये आस्था है। और जब तक हम उसे उस रूप में नहीं पाते, जब तक हम उसे टुकड़ों में देखते हैं, उसके पूर्णता को पहचान नहीं पाते। पीपल ऑफन थिंक दैट योगा इज जस्ट ए सेट ऑफ एक्सरसाइजेस। योगा इज अ फिलोसॉफी of discipline and meditation that transforms the spirit and makes the individual a better person in thought, action, knowledge and devotion. The problems of modern lifestyles are well known. People suffer from stress-related ailments, lifestyle-related disease like diabetes and hypertension. We have found ways to control communicable disease, but the burden of disease is shifting to non-communicable disease. Young people who are not at peace with themselves seek refuge in drugs and alcohol. There is ample evidence that practicing yoga helps combat stress and chronic conditions. If the body is a temple of the mind, yoga creates a beautiful temple. The benefits of yoga are manifold. When practiced correctly and with discipline, yoga leads to perfection of our body's potential in strength, skill, and general well-being, peaceful and stress-free living. कभी कभार योगा की शक्ति को पहचानने में भी हम वैसी ही गलती कर देते हैं जैसी
हम अपने आप को पहचानने में करते हैं। जिस व्यक्ति ने वृक्ष नहीं देखा, बीज से वृक्ष होता है उसका अगर ज्ञान नहीं है, और उसे कोई बीज बता दे, सीड्स बता दे कि देखो इसमें ये पोटेंशियल है, कितना महान वृक्ष बन सकता है, तो विश्वास नहीं करेगा, वो सैकड़ों सवाल पूछेगा। लेकिन उसी छोटे से सीड्स को, बीज को अगर उचित लालन पालन हो, खान पान हो, ऊर्जा हो, पानी हो, प्रकृति का साथ हो, वही बीज वट वृक्ष में कन्वर्ट हो जाता है। मनुष्य के भीतर भी परमात्मा ने सभी शक्तियों का संपुट दिया हुआ है। मुझे दिया है और आपको नहीं दिया है, ऐसा नहीं है। मानव मात्र को यह सामर्थ्य दिया हुआ है, लेकिन जो उसके लालन पालन की कला जानता है, जो उसे विकसित करने का अवसर प्राप्त करता है, जो व्यवस्था के तहत, आस्था के तहत, प्रैक्टिस के तहत धीरे धीरे अगर विकसित करता है, तो वो भी उत्कृष्ट जीवन की ऊंचाइयों को प्राप्त कर सकता है। और परमात्मा ने जीव मात्र में जहां है वहां से ऊपर उठने की सहज इच्छा शक्ति दी होती है। योग उस परिस्थिति को पैदा करने का एक माध्यम है, और इसलिए जिसको ज्ञान नहीं है, अनुभव नहीं, उसको शक होता है कि क्या योगा से संभव हो सकता है, लेकिन जिसने बीज से बने वृक्ष की कथा को समझा है, उसके लिए संभव है। अगर बीज वटवृक्ष में परिवर्तित हो सकता है, तो नर भी नारायण की स्थिति को प्राप्त कर सकता है। अहम ब्रह्मास्मि, रामदेव जी कह रहे थे अहम ब्रह्मास्मि। जल चेतन सब कुछ को अपने में समाहित करने का सामर्थ्य तब प्राप्त होता है जब स्वयं का विस्तार करते हैं। योगा एक प्रकार से स्व से समष्टि की यात्रा है। योगा एक प्रकार से अहम से वयम की ओर जाने का मार्ग है, और इसलिए जो अहम से वयम की ओर जाना चाहता है, जो स्व से समष्टि की ओर जाना चाहता है, जो प्रकृति के साथ जीना सीखना चाहता है, योग उसको उंगली पकड़ करके ले जाता है। चलना तो उसको ही पड़ता है, और उस अर्थ में इसके सामर्थ्य को जगत जाने। और आज खुशी की बात है, जब हम से जो लोग 20वीं सदी समाप्ति से 21वीं सदी में प्रवेश किया, उस पल को याद कीजिए, पूरे विश्व ने सूरज की किरणें जहां जहां जाती थी आनंद उत्सव मनाया था। जब सेंचुरी बदली, वो पल कैसा था, आज दोबारा वो पल विश्व अनुभव कर रहा है, जहां जहां सूरज की किरणें जा रही हैं, योग को अभिषिक्त करती चली जा रही हैं, पश्चिम से, पूरब से पश्चिमी छोर तक ये यात्रा चल रही है। ये वैसा ही अवसर पैदा हुआ है जैसा 20वीं शताब्दी के अंत में 21वीं शताब्दी की प्रारंभ की जो पल थी, और विश्व ने जो अनुभूति की थी, वो अनुभूति आज विश्व योगा के लिए कर रहा है। हर भारतीय के लिए, हर योगा प्रेमी के लिए, विश्व के हर कोने में बैठे हुए व्यक्ति के लिए इससे बड़ा कोई गौरव नहीं हो सकता है। और उस गौरव गान में जब हम आगे बढ़ रहे हैं, तब कंट्रोल एंड मास्टरी ऑफ अवर लाइफ एनर्जाइज प्राण लीडिंग टू हेल्थ लॉन्ग एंड डिसीज फ्री लाइफ कैपेसिटी फॉर फुल एंजॉयमेंट ऑफ लाइफ ओपनिंग एंड रिफाइनिंग ऑफ द हार्ट्स इमोशंस लीडिंग टू ग्रेटर
compassion, mutual understanding, and sensitivity to the needs of others. Full development of our mental powers, leading to heightened concentration, intelligence, creativity, intuition, liberation of our spirit from ignorance, suffering, incapacity, leading to freedom, equality, constant joyfulness, and inner strength to overcome all challenges of life. It awakens the deeper sense of unity and oneness with the whole universe and all living beings. Together, this leads to the realization of our highest divine perfection. At a community level, the evolution of the individual through yoga results in reduction of greed, coarseness and violence in thought and action, enormous reduction in the cost of healthcare and social support, a dramatic reduction in conflicts and misunderstandings within families, communities, and between nations, increased collaboration and effective teamwork in business and communities, compassion towards all beings, plants, animals, and humans, and long-term and ecological thinking in all socio-economic planning. Increase power of innovation, technology and knowledge, deeper impact of art, music, poetry, dance to uplift the quality of life and an overall increase in the peace of human development and evolution. To sum up, in a world of excess, of seeking after materialism, yoga promises restraint and balance. In a world suffering from mental stress, yoga promises calm. In a distracted world, yoga creates focus, creates concentration. In a world of fear, yoga promises strength and courage. A healthy body and a disciplined mind are the foundations of a world free from fear. In crafting a new self through yoga, we create a new world. We live in a world that is divided, in a world in conflict over material gains, a world in conflict over failures to understand each other. How shall we understand each other if we do not understand ourselves? Swami Vivekananda says in his book on Rajyoga, each soul is potentially divine. The goal is to manifest this divinity within by controlling nature, external and internal. Do this either by work or worship, or control our philosophy by one or more for all of these and be free. This is the whole of religion. Doctrines are dogmas, or rituals, or books, or temples, or forms, are but secondary details. It is this freedom that will free us from misunderstandings, from doubt, from conflicts, and lead us towards world peace. We are at a point in history where global warming threatens the world as we know it. The world's ecology is threatened by human greed
and excess. Yoga shows the way to consumption that is healthy, balanced, and in tune with nature. We will need to raise a generation that lives according to these principles if we want to leave the world habitable for future generations. Sri Aurobindo said, Indian yoga is potentially one of these dynamic elements of the future life of humanity. It is now emerging from the secret schools and ascetic retreats in which it had taken refuge and seeking its place in the future sum of living human powers and utilities. The spread of yoga, therefore, is the symbol of a changing world. In the past, yoga was the perceived of a select few saints. Today, it is available to all. In the words of Patanjali, Sarvabhauma, or universal culture. It represents a world where knowledge flows without restriction of country, creed, or class. It represents a world where people come together across boundaries for causes and concerns that unite the planet. Aap kalpana kar sakte hain ki Sri Aurobindo ke zamane mein ye kahin nazar nahi aata tha ki yog ye jan samanya ka vishay banega. Bahut hi simit daire mein tha. लेकिन योगी अरविंद की दृष्टि थी और उन्होंने तब देखा था वो वक्त आएगा जब योग जन सामान्य के जीवन का हिस्सा बनेगा. वो कुछ परंपराओं में या संतों तक सीमित नहीं रहेगा, वो जन जन तक पहुंचेगा. आज से करीब 75 साल पहले श्री अरविंद ने जो देखा था वो आज हम अनुभव कर रहे हैं, और यही तो ऋषि मुनियों के सामर्थ्य का परिचायक होता है. और ये ताकत आती है योग के समर्पण से, योग की अनुभूति से, योगमय जीवन से आती है. द क्लोजेस्ट पैरेलल कैन थिंक ऑफ इज द मूवमेंट ऑफ प्रोटेक्ट the environment, to protect the world that we live in. As we work to make the benefits of yoga accessible to the whole world, we will also work to keep barriers to knowledge down to ensure free flow of knowledge and information across boundaries. We will work to maintain an open world free of prejudice and discrimination. I greet all present here today, my fellow travelers, in spreading the message of yoga. I greet all my fellow practitioners in different countries who are present here in speech. Yoga is our collective gift to humanity. It may have originated in India, but it draws its energies from the millions who practice it around the world. International Yoga Day is not the brainchild of a government or of the United Nations. It is a reflection of the largest knowledge-based people's movement the world has ever seen. A movement of people whose lives have been touched, been changed by yoga. We will take this movement forward to aim for better health, more fulfilled lives, and more connected communities. On this day, I also pledge the spirit of India, the collective energy of our people, to the creation of a more equal world, a world without fear, a world of peace. We will build on the foundations
of the Indian spirit and its creative genius to reach out and foster a culture of inclusiveness, of fraternity, of one global family, Vasudhaiva Kutumbakam. I will end with the grand invocation of good health and peace, the Shanti Path. Sarve Bhavantu Sukhinah, Sarve Santu Niramaya, Sarve Bhadrani Pashyantu, Ma Kaschid Dukbhag Bhave. May all be happy, may all be free from illness, may all see that which is auspicious, may no one suffer. आप सबको अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस पर बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और ये दो दिवसीय सेमिनार विश्व की हमसे अपेक्षाएं बहुत बढ़ जाएगी. अभी हमारा दायित्व तो बनता है कि विश्व की अपेक्षाओं के अनुकूल योग के सही रूप को और समयानुकूल स्थिति में हम जगत तक कैसे पहुंचाएं, दुनिया समझे उस टर्मिनोलॉजी में हम इसे कैसे पहुंचाएं. मैं कभी कभी कहता हूं कि अच्छे से अच्छे मोबाइल फोन की ब्रांड हो लेकिन बहुत कम लोग होते हैं जिनको उसके यूजर मैनुअल का अता पता होता है. ज्यादातर तो रेड एंड ग्रीन बटन से ही उसका संबंध रहता है, टेलीफोन कट करना टेलीफोन. और जिसको उसका ज्ञान होता है यूजर मैनुअल का, उस छोटी सी चीज को अपनी हथेली में सारी दुनिया को अपने हाथ में कर लेता है. परमात्मा ने हमें भी जो सॉफ्टवेयर दिया है ना, हमें उसके यूजर मैनुअल का पूरा पता ही नहीं है. हमें भी मालूम नहीं है कि परमात्मा ने हमें क्या क्या दिया है. अगर हम योगा के माध्यम से उस यूजर मैनुअल को पढ़ना सीख लें तो फिर उपयोग करना आना धीरे धीरे आ ही जाएगा. मैं कभी कभी सोचता हूं मेरे हैंडराइटिंग तो अच्छे नहीं है लेकिन आपने देखा एक टीचर के अच्छे हैंडराइटिंग के प्रति बड़े आग्रही हैं, क्लासरूम में अपने स्टूडेंट्स को सिखाते हैं लेकिन कुछ बच्चे होते हैं जिनके हैंडराइटिंग बहुत अच्छी तरह सुधरने लग जाते हैं और कुछ लोग होते हैं पेन वैसे ही पकड़ते हैं, बेस्ट क्वालिटी का पेन भी होता है, कागज़ भी बढ़िया से बढ़िया होता है, टीचर भी भरपूर मेहनत करता है, वो भी ऐसे ही हाथ घुमाता है लेकिन हैंडराइटिंग अच्छे नहीं आते. फर्क क्या है? जिसके हैंडराइटिंग उत्तरोत्तर ठीक होने लगते हैं और एक अवस्था ऐसी आ जाती है कि वो कितनी ही भीड़भाड़ में क्यों ना हो, कितनी ही जल्दी में क्यों ना हो, बुढ़ापे की ओर चल दिया हो, हाथ थोड़ा कांपने लगा हो, तो भी हैंडराइटिंग अच्छे ही रहते हैं. उसको कोई कॉन्शियस एफर्ट नहीं करना पड़ता है, कोई जागरूक प्रयास नहीं करना पड़ता, वो सहज अवस्था होती है. क्यों? उसने उसको इंटरनलाइज कर दिया है. जिसके हैंडराइटिंग खराब है और वो कॉन्शियसली किसी विशेष व्यक्ति को चिट्ठी लिखना चाहता है, एक दो लाइन तक तो ठीक कर लेता है फिर लुढ़क जाता है क्योंकि इंटरनलाइज नहीं किया है. योग को समझने के लिए मैं मानता हूं जिस बालक ने बचपन में तुरंत इसको अडॉप्ट कर लिया अच्छे हैंडराइटिंग को, कारण होगा उसके मन में जो चित्र बनता होगा, उसकी आत्मा उसके साथ जुड़ती होगी, उसकी बुद्धि उसको आदेश देती होगी, उसका शरीर एक्ट करता होगा
और वो परंपरा जीवन भर चलती होगी, वो योग का एक छोटा सा रूप है। और इसलिए मैं कहता हूं कि प्रैक्टिस से, ट्रेनिंग से हम इन अवस्थाओं को प्राप्त कर सकते हैं। और इन अवस्थाओं को प्राप्त करने के लिए अगर हम, और ये बात सही है कि कोई बहुत बड़ी बड़ी बातें बताता है तो फिर कठिनाई हो जाती है, फिर धीरे धीरे विश्वास डूबने लग जाता है। लेकिन छोटी छोटी बातों से देखें तो पता चलता है, हाँ यार ये तो मैं भी कर सकता हूं, ये तो दो कदम मैं भी चल सकता हूं। हमने विश्व के सामने योग का वो रूप लाना है कि भाई ठीक है आज नहीं लेकिन दो कदम चलो तुम पहुंच जाओगे। अगर ये हमने इसका बनाया तो मैं समझता हूं बहुत बड़ा लाभ होगा। भारत के सामने एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी है, मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ कहता हूं, अगर योग को हम कमोडिटी बना देंगे तो शायद योग का सबसे ज्यादा नुकसान हमारे ही हाथों हो जाएगा। योग एक कमोडिटी नहीं है, योग वो ब्रांड नहीं है जो बिकाऊ हो सकती है, ये जीवन को जोड़ने वाला, जीवन को प्रकृति से जोड़ने वाला एक ऐसा महान उद्देश्य है जिसको हमने चरितार्थ करना है। और विश्व भारत की तरफ देखेगा, और ये बात सही है, आज से 50 साल पहले कभी भी हमने बाजार में बोर्ड देखा था शुद्ध घी की दुकान देखा था? 50 साल पहले शुद्ध घी की दुकान ऐसा बोर्ड नहीं होता था, लेकिन आज होता है। क्यों? क्योंकि बाजार में माल आ गया। योगा के संबंध में कभी ऐसा ना आना चाहिए वो दिन, अभी तो बचे हुए हैं, लेकिन कभी वैसा दिन नहीं आना चाहिए कि हमारा ही योगा सच है, बाकी तो तुम फालतू में कान नाक पकड़ करके डॉलर खर्च कर रहे हो। ये व्यापार नहीं है, व्यवस्था नहीं है, ये अवस्था है। और इसलिए एक जगत के कल्याण के लिए, मानव के कल्याण के लिए, जन जन के भाग्य को बदलने के लिए ये भारत की भूमि का योगदान है। उसमें संजोना संवारने का काम भारत के बाहर के लोगों ने भी किया है, उनका भी ऋण स्वीकार करना होगा। इसे हम हमारी बपोती बना करके न बैठे, ये विश्व का है, मानव जात का है और मानव जात के लिए है, ये इस युग का नहीं अनेक युगों के लिए है, और समय के अनुकूल उसमें परिवर्तन भी आने वाला है। जिन्होंने, जैसे हेगड़े जी बता रहे थे, सोलार विमान के अंदर योगा किया होगा तो हो सकता है जगह कम होगी तो उनको वो योगा सिखाया होगा कि भाई तुम ऐसे नाक पकड़ो, ऐसे पैर करो, हाथ नहीं हिलता कोई नहीं, ऐसे कर लो, उन्होंने मॉडिफाई किया होगा। तो जहां जैसी आवश्यकता हो वैसे परिवर्तन करते हुए इसको और आधुनिक बनाना, और अधिक वैज्ञानिक बनाना, और विज्ञान की कसौटी पर कसता चले जाएं तो विश्व कल्याण के इस काम को हम करते रहेंगे, करना होगा, और उस जिम्मेवारी को हम निभाते रहेंगे। मैं फिर एक बार इस सारे अभियान में विश्व भर का ऋणी हूं, विश्व की सभी सरकारों का ऋणी हूं, विश्व के सभी समाजों का ऋणी हूं, और मैं सबका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। प्रधानमंत्री जी ने कहा कि योग ने विश्व को मन मस्तिष्क से समीप किया है, योग के प्रसार ने सभी भेदभाव मिटाए हैं, और उन्होंने जोर देकर कहा योग करो और जीवन को जी भर कर जियो, अहम से वयम तक जाने का मार्ग है योग, स्वयं का विस्तार करके नर से नारायण बनने का रास्ता है योग। बहुत सुंदर शब्दों में, सार्थक शब्दों में सभी को संबोधित किया प्रधानमंत्री जी ने। हम पुनः एक बार जोरदार तालियों के साथ उनका आभार और अभिनंदन करते हैं।